दुनिया के 3 सबसे बुद्धिमान पक्षी। नंबर 1, कॉकटेल छोटे और स्मार्ट होते हैं, चालें सीखने और ध्वनियों की नकल करने में सक्षम होते हैं। उनका सामाजिक स्वभाव और अनुकूलनशीलता उनकी बुद्धिमत्ता का प्रतीक है। नंबर 2, नीलकंठ जेज उन्नत स्मृति और योजना कौशल का प्रदर्शन करते हैं, अक्सर भोजन छिपाते हैं और बाद में इसे पुनः प्राप्त करते हैं। उनकी सामाजिक जटिलता और अनुकूलनशीलता उच्च बुद्धिमत्ता के लक्षण हैं। नंबर 3, केया न्यूजीलैंड के मूल निवासी हैं और कीस अपनी जिज्ञासा और समस्या समाधान क्षमताओं के लिए जाने जाते हैं। उनका चंचल स्वभाव और नवीन व्यवहार उनकी बुद्धिमत्ता को उजागर करते हैं।